أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو آخر مين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين الملقب بطه وياسين مولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الغر الميامين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم حسين مني وأنا من الحسين. حضرات اس محفل سعید کی مبارکباد. خلوص چکی آج کی رات ہم نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے مخصوص اور خالص کی تھی, جس کے لیے مصرع طلحہ بھی دیا گیا تھا, لیکن ہم ایسا نہیں کر سکے. طرح کلام خورشید صاحب نے پڑھا بھرپور تھا, انقلاب صاحب کا بھی کلام طرح پر بھرپور تھا, لیکن وہ بیچارے داد اور یہ فریاد ہی کرتے رہے کہ توجہ فرمائیے, لیکن ان کے اشعار آپ تک نہیں پہنچ سکے. یہ المیہ ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم اپنی نقل و حرکت, چاہے یہاں ہو کوئی چاہے وہاں ہو, اگر اپنے قابو میں نہیں رکھ سکے گا تو پھر کلام اپنے تقدس کو کھو دے گا. یہی ہوا حلوری صاحب کا, تو خالی کرتا ہی کافی تھا. اگر وہ نبی آتے اور خالی اپنا کرتا ہی بھیج دیتے تو میں سمجھتا ہوں کہ داد وصول کرنے کے لیے کافی تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان محفلوں کے تقدس کو باقی رکھنا چاہیے, یہ ہماری پہچان ہے. یوں محفل بڑی بھرپور ہے, اچھے اچھے اشعار ہوئے ہیں, بہت اچھے, لیکن جس کے لیے ہم نے اس محفل کو خالص کیا تھا وہ ہم ایسا نہیں کر سکے. فرمائش فلاں صاحب نے مجھ سے فرمائش کی ہے, علامہ جوادی صاحب کا مجھے یاد آیا, الہ آباد میں محفل ہو رہی تھی, طرح محفل تھی, وہاں یہ تھا کہ صرف طرح کلام پڑھا جائے گا اور بس. ایک صاحب نے کہا کہ مجھ سے کسی نے فرمائش کی ہے, تو علامہ نے وہیں اسٹیج سے کہا کہ جنہوں نے فرمائش کی ان کا ہاتھ پکڑ کے باہر لے جا کے ان کو سنا دیجئے, یہاں تو صرف آپ طرح کلام پڑھیے. طرح کا مطلب ہوتا ہے کہ نئے نئے اچھے کلام اور اس موضوع پر آتے ہیں. چونکہ صدر کی حیثیت سے مجھے یہ ذمہ داری تھی کہ میں اس طرف تھوڑا سا, تو یہ جشن سرکار سید الشہداء, اچھے شعر ہوتے ہیں. علامہ جوادی نے بہت پیارا شعر کہا اس کے لیے, مظلوم کربلا کی ولادت کا جشن ہے, اتنا ہنسو کہ آنکھ سے آنسو نکل پڑے. ایک 1400 سالہ یادگار جب ابراہیم میں منائی گئی, تو میں ایک غمگین شاعر, ان کا تخلص تھا, وہ شاید شیعہ تھے یا نہیں مجھے نہیں معلوم, لیکن شعر بہت بھرپور ہے, اس کو دیکھیے آپ. جشن ولا ہے جام پلاؤ اچھال کے, دیکھیے اس کی مانیت پر اگر غور کیا تو سمجھ میں شاید آئے گا, مگر ان اشعار کا میں سمجھتا ہوں یہاں ماحول پیدا نہیں ہو سکا ہے. جشن ولا میں جام پلاؤ اچھال کے, یارو حسین ہو گئے 1400 سال کے. تو یہ کربلا میں جو 6 مہینے کا تھا وہ بھی اب 1400 سال کا ہے. تو یہ حدیث میں بہت کم وقت ہوں گا آپ کا, بہت کم. مجھے معلوم ہے کہ اس وقت جو بھی ہے ماحول وہ تخیلات کا ماحول ہے, خیالات کا ماحول ہے, شعر و کلام کا ماحول ہے. میں بیچ میں صرف تعمیل کے لیے آیا ہوں, اور میری بھی حیثیت یہاں میزبان کی ہے,
मैंने अपने यहां 5 साल गुजारे हैं। उस वक्त ये इमामबाड़ा नहीं होती थी, मस्जिद होती थी मगर ऐसी नहीं होती थी, 3 का 1 छप्पर था। जब भी आए भाई हैदर से इशारा दिया, उनको शायद पसंद आया या क्या लगा, और मैं इसको कुछ नहीं समझता इसके अलावा कि खुदा जिससे काम लेना चाहे वो अपना काम ले सकता है। वो चाहे तो अबाबील से हाथियों को फिर नार करा सकता है, उसकी बड़ी शान है। क्योंकि वो मेरे सामने बैठे हैं इसलिए ज्यादा कुछ कहते हुए मुझे ये लगता है कि शायद ये कोई और मकसद ना हो। लेकिन मैं भाई अली हैदर के साथ उस वक्त से हूं जब सिर्फ भाई अली हैदर होते थे और मैं खालिक नईम अब्बास होता था। न मैं कोई ऐसा था न यही कुछ, बस ऐसा है कि इनका दिल पहले ही से माशाल्लाह से था। तो ये मस्जिद बहुत छोटी थी। इस वक्त मैं हिंदुस्तान में जहां जहां गया हूं मेरे नजर में नहीं है इतनी खूबसूरत और इतनी शानदार मस्जिद। आप जब यहां तक आए तो उसे देख के जाइएगा। ये मेरी आपसे गुजारिश है ताकि हौसला पैदा हो और जज्बात पैदा हो। अच्छी इबादत की जगह पर इबादत का हौसला बढ़ता है, इबादत का जौक पैदा होता है। इसमें मस्जिद में जाके वाकई जौक इबादत पैदा होता है। बहरहाल ये 2 काम इस साल में हुए हैं जो बहुत अजीम हुए हैं, इमामबाड़ा और मस्जिद। और आपका सबका ये आमद यहां पर आना ये उसी खुलूस का दावतनामा है। तो इसलिए मैंने जो हदीस पढ़ी है इसमें सरकार रिसालत हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारुफ किया है, पहचानवाया है। और ये पहचान कराने का हक सिर्फ आप ही को था, कोई दूसरा नहीं करा सकता था। ये सिर्फ रसूलुल्लाह ही ये तारुफ करा सकते थे। और ये तारुफ का कोई आम जरिया भी नहीं है, क्यों कोई आम सी बात है। हुसैन मुझसे है, ठीक है, आम बात। मैं हुसैन से हूं, ये आम बात नहीं है। ये रसूल ही कह सकते हैं। और अगर मैं कहूं भी तो किसी के लिए मेरी बात की कोई बात नहीं है, इसलिए कि मेरा कोई मुस्तकबिल नहीं है और है तो मुझे पता नहीं है। लेकिन रसूल अपने दोनों नवासों को अपने जानों पर बिठाकर अगर ये कहें हुमा इमामान कामा और कायदा, ये दोनों इमाम हैं। ये जब कहा कि जब एक नवासे की उम्र 6 साल और एक की ज्यादा से ज्यादा हो तो 7 साल, अगर ये रिवायत आखिरी वक्त की हो, ये दोनों इमाम हैं हसन भी और हुसैन भी। ये किसने कहा? जिसकी रिसालत थी उसी ने कहा ये इमाम हैं। इसलिए कि इस इमामत के बगैर तकमले रिसालत जरूरी न था, हो नहीं सकता था। तो मैं अगर किसी को कहूं तो उसकी कोई हैसियत भी नहीं है। लेकिन अगर रसूल ये कहें तो इसका मतलब ये इसका एक मुस्तकबिल है, इसका आने वाला एक मकाम है, इसका आने वाला एक मियार है। रसूल कह रहे थे मैं इससे हूं ये मुझसे है, मतलब ये था इसका कि जब ये मेरे आने वाले मुस्तकबिल को जब खतरात पैदा होंगे, मेरी रिसालत को खतरा पैदा होगा, तो यही मेरा बेटा होगा जो मेरे मुस्तकबिल को बचाएगा, दीन को बचाएगा। चुनाचे हुसैन ने दीन को बचाया। आज ये जो अजानें हैं अभी जिसका इंतजार है थोड़ी देर में अजान होगी, ये हुसैन इब्ने अली की बचाई हुई अजान है। ये दीन हुसैन इब्ने अली का बचाया हुआ दीन है जिस पर आज हम हैं। अगर हुसैन इस दीन को बढ़कर न बचाते तो आज दीन की शक्ल कुछ और होती। बनी उमैया के भेड़िए इस दीन को भंबोड़ लेते, मगर रसूल का नवासा आगे बढ़ा और बढ़ने के बाद उसने इन खूंखारों से रसूल के दीन को बचाया और बचाकर इतने ऊपर ले जाकर पहुंचा दिया कि अब दीन को कोई खतरा नहीं है। अब दीन को कोई खतरा नहीं है। हुसैन ने उसको इस तरह से बचा दिया है। मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करता हूं, हमें यह बात महसूस करनी चाहिए कि हम यहां हुसैन के स्टेज पर बैठे हैं। हमें हुसैन की बात करना चाहिए, हमें हुसैन को पहचानवाना चाहिए कि हुसैन कौन, हुसैन कैसे, हुसैन क्या थे। हुसैन की सबसे बड़ी शान यह थी कि वो रसूल के नवासे होने के साथ साथ रसूल की पुश्त पर भी आ जाते थे और रसूल अपने सर को सजदे से नहीं उठाते थे। ये हुसैन का इम्तियाज है, यह हुसैन की शान है कि जब रसूल फातिमा के दरवाजे की तरफ से गुजरते थे और गुजर रहे होते और रसूल के रोने की आवाज कान में आ गई तो रसूल रुके और रुके दरवाजे फातिमा में, कहा कि बेटी फातिमा यह हुसैन क्यों रो रहा है, यह क्यों गिरिया कर रहा है। कहा बाबा किसी बात पे रो रहा है। बेटी से चुप करो, खामोश करो, क्या तुम्हें नहीं मालूम जब हुसैन रोता है तो मुझे तकलीफ होती है।
हुसैन रोता है तो तकलीफ होती है, क्यों? क्या बच्चा रोता है तो इसलिए तकलीफ होती है? नहीं, ये इस्लाम का मुकद्दर है जो रोता है, ये इस्लाम का मुस्तकबिल है जो रोता है। बेटी फातिमा, इसे चुप करो, खामोश करो। आप इसको मंजर और पस मंजर दोनों में देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि यही हुसैन थे कि जिन्होंने नाना के दीन को बचाकर आज पूरी उम्मत को, पूरी मिल्लत को कहां तक पहुंचा दिया हुसैन ने। या जाने हुसैन की वजह से हैं। इसीलिए तो जब दरबार यजीद में लाए गए हैं, देखिए कर्बला के वाकये की रंगीनी ये नहीं है कि अली अकबर शहीद हुए हैं, अब्बास शहीद हुए हैं, अली असगर शहीद हुए। शहादत तो अहले बैत के घर की मीरास थी, शहादत तो इनके यहां पहली मरतबा नहीं हुई थी। हमजा इन्हीं के घर में शहीद हुए थे, जाफर तैयार इन्हीं के घर में शहीद हुए थे, और दूसरे अफराद इनके शहीद हुए थे, लेकिन जो बादे करबला हुआ है वो कहीं नहीं हुआ था। इसीलिए मुसलमानों को समझना चाहिए हुसैन की शख्सियत का ये गम और हुसैन का ये गिरिया जो हुसैन के ऊपर है, ये खाली रोना किसी आदतन नहीं है बल्कि पहचान कर रोया जाता है। गिरिया इसलिए किया जाता है कि उनको सताया गया जिनकी मोहब्बत का हुक्म दिया गया था। चुनाचे दरबार यजीद बस आखिरी फकरा, वक्त नहीं है, मुझे महसूस हो रहा है, दरबार यजीद में जब लाए गए हैं और यजीद शराब के नशे में मदहोश होकर, शराब के नशे में चूर है, ताकत का नशा, ऊपर से दौलत का नशा, ये दोनों नशे तो आदमी की हस्ती को बिगाड़ देते हैं, और वो भी यजीद जैसे शराबखार और बदकिरदार आदमी के पास। जब शराब का नशा भी हो, दौलत का नशा भी हो, सैयद सज्जाद और आले रसूल कैदियों गुनहगार की तरह खड़े किए, और उसके बाद यजीद कहता है, सैयद सज्जाद बताओ कि कौन जीता है करबला में, किसकी फतह हुई करबला में? तो सैयद सज्जाद ने कहा, यजीद मुअज्जिन को अजान कहने दे तो बताऊंगा कि कौन जीता है। मुअज्जिन ने अजान कहनी शुरू की, अल्लाह अकबर। इमाम ने अजमत परवरदिगार के सामने सर को झुकाया, मुअज्जिन ने कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। मुअज्जिन ने जब यह कहा तो इमाम सैयद सज्जाद ने कहा, अल्हक अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। मुअज्जिन ने कहा, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। सैयद सज्जाद ने यजीद से खिताब करके कहा, यजीद बताइए तेरे नाना थे या हमारे नाना थे? अगर तू कहे तेरे थे तो तू झूठा है, और अगर हमारे थे तो बता हमसे अफजल इस कायनात में कौन था? और तूने जो कहा कौन जीता, अगर अजान में तेरे दादा अबू सुफियान का नाम आया है तो तू जीता है, और अगर हमारे नाना रसूलुल्लाह का नाम है तो हम जीते हैं। या आज जो कुछ अजाने होगी जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा जाता रहेगा, हुसैन की फतह का ऐलान होता रहेगा, और ये जश्न इंशाल्लाह इसी तरह मनाए जाते रहेंगे। वक्त नहीं है, मैं इन्हीं अल्फाज में माजरत के साथ आपसे मुबारकबाद देते हुए कि ये बहुत बड़ा काम है, इसमें आप शरीक होते हैं, होना चाहिए, यह हमारा मकसद ज़िंदगी है इंशाल्लाह।